नमस्कार दोस्तों। अगर आपको खांसी आ रही है तो बहुत ही बढ़िया इलाज है कि आप शहद में काली मिर्च का 2 ग्राम पाउडर लेकर शहद के अंदर मिला लें और उसको दिन में 3-4 बार चाटेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि आप मेरा ये जो चैनल है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो ताकि आपको ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे।